आज मैं लेके आया हूँ आपके सामने एक और नया वीडियो जिसमें कि आज हम NX200 अथीना एयर गन .177 कैलिबर 4.5 mm नो लाइसेंस रिक्वायर इन इंडिया टारगेट कर रहे हैं हम पेंट के डब्बे पे और ये है 30 मीटर दूरी पे और देखते हैं ये इस पे निशान लगता है कि नहीं। और बहुत ही अच्छा निशाना लगा है फ्रेंड्स। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।